हाय दोस्तों, आज हम बनाने जा रहे हैं खिचड़ी, जो कि सिंपल एंड सोबर होती है, हर किसी को बनानी आती है। और खिचड़ी भी हमारी कई तरह से बनती है, अलग अलग शहरों में, अलग अलग जगह पर, अलग अलग लोगों का अलग अलग तरीका है बनाने का। तो ये मेरा तरीका है जो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। आप लोग देखें और पसंद करें एंड कमेंट ज़रूर करें गाइस प्लीज़, कि पसंद आया है, नहीं है, कि इसमें क्या कमी है, कि अच्छा है कि नहीं है। तो चलिए शुरू करते हैं। ये मैंने कुकर गैस पे चढ़ा दिया है। एंड ये टेबल स्पून हम इसमें 2 टेबल स्पून ऑफ ऑयल लेंगे। ये रिफाइंड ऑयल है। मैं पहले ऑयल को पका लेती हूँ गाइस, ये मुझे मेरी नानी ने बताया था तो मैं वही सब करती हूँ। अब ये 2 टेबल स्पून ऑयल लिया है मैंने। इसको मैं अच्छे से गर्म होने देती हूँ। जब ये गर्म हो जाएगा तब हम इसमें ज़ीरा, राई, करी पत्ता, जो भी हमारा सामान हम लोग यूज़ करते हैं खाने में, वो मैं डालने वाली हूँ। ये देखिए ऑयल गर्म हो गया है तो मैं इसमें ये डाल देती हूँ। ज़ीरा डाल देती हूँ। थोड़ा सा राई, हालांकि राई खिचड़ी में नहीं डलता है, बट अगर आप डालते हैं तो खुशबू भी अच्छी आती है और अच्छा भी लगता है, टेस्ट अच्छा थोड़ा सा अच्छा हो जाता है। गाइस मैं करी पत्ता के 8-10 लीव्स डाल रही हूँ। ये ऑप्शनल है, आपका मन हो आप डालें, ना हो कोई ज़रूरत नहीं है। इससे क्या खुशबू आ जाती है, बस ये है, बाकी दवाई से कुछ खास नहीं है। जहाँ तक ये हो गया है मैं इसमें पानी डाल देती हूँ। सॉरी, ये हरी मिर्च तो डालना भूल ही गई, डाल देते हैं। और अब हम इसमें पानी डालते हैं। आप राइस के हिसाब से पानी लें, जितने राइस आपके हों, सबको अंदाज़ा होता है। मेरी मम्मी बताती थी कि अगर राइस है तो राइस से इतना इतना ऊपर पानी दे लो बस, तो वही मैं इसमें यूज़ करने वाली हूँ। अब इसमें हम डालेंगे नमक और पानी में एक उबाल आने देंगे। अभी उबाल आ जाएगा तो मैं इसमें धुले हुए चावल और जो मैंने धोया है चावल और दाल वो डालने वाली हूँ। ये देखिए इसमें खदका लग गया है। मैं एक हाथ से वीडियो बना रही हूँ, एक हाथ से खाना बना रही हूँ। तो गाइस मैं इसमें ये धुले हुए राइस हैं, राइस और काली दाल, छिलके वाली दाल मैंने ली है, उड़द, तो मैं इसमें ये डालने वाली हूँ, फिर आपको दिखाती हूँ। ये देखिए मैंने इसमें राइस डाल दिया है। और इसमें भी पानी कम है, मैं थोड़ा सा पानी डालूँगी। ये देखिए मैं इसमें थोड़ा सा पानी और डालने वाली हूँ, आप अंदाज़ा लगा सकते हैं। ये देखिए मेरे चावल से इतना ही पानी ऊपर है। और अब मैं इसमें 2 या 3 सीटी लगाऊंगी। फिर आपको जब सीटी मेरी लग जाएंगी तब कुकर ओपन करके आपको दिखाती हूँ। हाय गाइस, हम ये कोई बीमारों की खिचड़ी नहीं बना रहे हैं। जो लोग बीमार होते हैं उनके लिए बहुत सिंपल और साधारण सी खिचड़ी बनती है, पतली खिचड़ी बनती है। बट ये खिचड़ी हम अपने स्वाद के लिए बना रहे हैं। तो इसीलिए मैं एक तरफ जहाँ मैंने खिचड़ी चढ़ाई है अपनी, वहीं मैं इधर, ये देखिए यहाँ मैंने खिचड़ी चढ़ाई है अपनी, और अभी मैं इधर इस खिचड़ी के ऊपर डालने के लिए ये प्याज फ्राई करने वाली हूँ, एकदम डार्क ब्राउन, जो कुरकुरी क्रिस्पी होती हैं वैसी वाली प्याज। तो ये प्याज तो मे भी सबको ही पसंद आती है, तो देखते हैं। अभी हमारा ये तेल गरम हो गया है, इसमें हम ये प्याज डाल देंगे और हम इसको अच्छे से इसमें क्रिस्पी ब्राउन करेंगे। ये भी जल्दी से हो जाता है, टाइम नहीं लेता है। गाइस प्लीज़ आप मेरी वीडियोस देखें, उनको पसंद करें, लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें प्लीज़ गाइस।
गाइस मैं अकेली रहती हूँ तो इसलिए मेरे साथ कोई शूट करने वाला नहीं है। मुझे अपना खाना जो भी रेसिपी मैं बनाती हूँ मुझे खुद ही मैनेज करके शूट करना पड़ता है, जैसे तैसे करके। तो थोड़ा मुश्किल होता है मेरे लिए, बट अच्छा लगता है। हाय गाइस, सभी को पता है कि किचन में बहुत गर्मी लगती है, पसीना बहुत ज़्यादा आता है। मैं खिचड़ी बना रही हूँ, आप प्लीज़ इसको खाएं, इसकी रेसिपी को घर बनाएं और अपने आप खाएं। आपको देखना बहुत टेस्टी लगेगी, बहुत जल्दी बन जाती है, ज़्यादा टाइम नहीं लेती है। और प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें प्लीज़ गाइस। ये मेरा पहली बार है, मैं यूट्यूब पर कुछ कर रही हूँ, कुछ अच्छा करने की कोशिश कर रही हूँ, तो कमेंट्स भी ज़रूर करें। थैंक यू। ये बहुत अच्छे से ब्राउन हो गया है। अब मैं गैस भी बंद कर देती हूँ और अब इसको बाहर निकाल लेंगे हम पूरा अच्छे से। मैं इसको बाहर निकाल के प्लेट में तब आपको दिखाती हूँ। मेरे कुकर में 3 सीटी लग चुकी है और सीटी निकल भी चुकी है। अब मैं इसे ओपन करती हूँ, उसके बाद देखते हैं कि इसमें कैसा क्या है। ये देखें गाइस, कितना अच्छा इसका कलर आ रहा है, देखो। और ये लाल मिर्च जैसे ऊपर अपने आप ही आ गई और भी खूबसूरती बढ़ा रही है इसकी, देखा। और खुशबू बहुत अच्छी। मैं इसको सर्व करती हूँ, उसके बाद आपको दिखाती हूँ। ये देखिए गाइस, और इसका भी मैं हरा धनिया डाल देती हूँ। बाकी मैं कुकर में भी डाल देती हूँ हरा धनिया, बट ये गार्निश है तो इसीलिए मैं यहाँ पर कर रही हूँ। ये देखिए इसकी खूबसूरती देखिए, मैं अभी हरा धनिया उसमें भी डाल दूँगी। और इसकी खूबसूरती देखिए आप, कितना अच्छा ये लग रहा है, इसका कलर सब कुछ। और जब आप इसको खाएंगे तो बहुत टेस्टी लगेगा गाइस, बहुत टेस्टी, सही में बहुत अच्छा लगता है जब आप खाते हैं ना। तो कभी मुझे मौका मिलेगा तो मैं आपके साथ ज़रूर शेयर करूँगी। सो प्लीज़ लाइक एंड शेयर एंड सब्सक्राइब। थैंक यू।